पहुंच गई है। ले आते हुए में आज 500 का 3% लगने वाला है। समय हमारा टीम ने काम को स्टार्ट कर दिया है बड़ी मेहनत से। थोड़ा गर्मी का मौसम है, लेकिन मौसम आप देखेंगे कि कितने अच्छे बादल निकले हुए हैं पहाड़ी का नज़ारा लेते हुए। लेकिन मौसम आपको इतना अच्छा लग रहा होगा कि कितना अच्छा ठंडा मौसम होगा, लेकिन हमारी टीम वही जानती है कि कितना अच्छा मौसम है इस समय। इन्हें स्टार्ट कर दिया है, बस थोड़ी देर में हम आपको क्लियर करते हैं।